सत श्री अकाल, मैं हाँ तुहाडे नाल रमनदीप कौर ते आओ रुख करदे आं अज दे पंजाबी बुलेटिन दा। पंजाब दे मुख मंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने मंगलवार नूं इह भरोसा दित्ता है कि ओह किसानां दी इस काले समें विच पूर्ण हिमायत करनगे। मुख मंत्री पंजाब ने 31 किसान जथेबंदियां दे नुमाइंदियां नाल खेती कानूनां संबंधी मीटिंग सद्दी सी, जिस विच उन्हां ने इस मुद्दे नूं गंभीरता नाल विचारन दी गल करदे होए कहा है कि ओह खेतीबाड़ी कानूनां नूं सुप्रीम कोर्ट विच वी चुनौती देणगे। ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨਾਲ ਖੁਦ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਇੱਕ ਅਹਿਮ ਬੈਠਕ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਅਤੇ ਇਸ ਬੈਠਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ 3 ਨਵੇਂ ਕਾਨੂੰਨ ਬਣੇ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਪੰਜਾਬ ਭਵਨ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਪੰਜਾਬ ਕਾਂਗਰਸ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸੁਨੀਲ ਜਾਖੜ ਸਮੇਤ ਹੋਰ ਕਈ ਜਿਹੜੇ MLAs ਉਹ ਵੀ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ ਅਤੇ ਅਧਿਕਾਰ ਐਗਰੀਕਲਚਰ ਦੇ ਸਟੇਟਾਂ ਦੇ ਨੇ, ਫੈਡਰਲ ਸਟਰਕਚਰ ਹੀ ਤੋੜ ਦਿੱਤਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ। ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇਹ ਫੈਸਲਾ ਕੀਤਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਕਾਰਨ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਰਨ ਦਾ, ਕਾਨੂੰਨ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ। ਇਹ ਸਿਰਫ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹੀ ਨਹੀਂ, GST ਦੇਖ ਲਓ, ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਟੈਕਸਾਂ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰ ਲੈ ਲਏ ਔਰ ਕੌਨਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨਲੀ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਨੇ ਪਾਸ ਕੀਤਾ ਕਿ ਉਹ GST ਹਰ 3 ਮਹੀਨੇ ਸਟੇਟਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇਗੀ। 8 ਮਹੀਨਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਤੋ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕੁਛ ਨੇ, ਕਰਦੇ ਕੁਛ ਨੇ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਹਿਮਤ ਹਾਂ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਭਰੋਸਾ ਨਹੀਂ ਸਾਨੂੰ ਔਰ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕਰਮ ਚੱਕਣੇ ਪੈਣਗੇ। ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਤੋਂ ਤੁਹਾਡੀ ਰਾਏ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਤੁਸੀਂ ਆਇਆ, ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਰਾਏ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ ਰਾਏ ਲੈਣੀ ਹੈ ਔਰ ਜੋ ਤੁਹਾਡੀ ਰਾਏ ਹੈ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਵਿਲ ਇੰਪਲੀਮੈਂਟ। ਇੱਕ ਮਸਲਾ ਹੈ ਸਾਡਾ ਕੁੱਲ ਕਿਸਾਨੀ ਦਾ, ਜੇ ਕਿਸਾਨੀ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੀ, ਖੇਤੀ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੀ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਦੇਸ਼ ਨਹੀਂ ਬਚਦਾ। ਕੱਲੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡਾ ਦੇਸ਼ ਖੇਤੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਦੇਸ਼ ਹੈ। ਖੇਤੀ ਵੱਲੋਂ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਦੇਸ਼ ਤਰੱਕੀ ਕਰੂ ਨਹੀਂ ਨੇ, ਇਕੱਠੇ ਖੂਹ ਚ ਡਿੱਗਣਾ ਹੈ। ਤੇ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਫੈਸਲਾ ਕਰ ਲਿਆ ਵੀ ਇਸ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਇਕੱਠੇ ਖੂਹ ਸਿੱਟਣਾ ਹੈ। ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੱਫੀ ਭਾਈ ਖੜਾ ਸੀ ਵੀ ਇਹ ਭਾਈ ਬਹੁਤ ਕਿਸਾਨੀ ਦੇ ਹਿੱਤ ਦੇ ਐਕਟ ਬਣਾਤੇ ਮੋਦੀ ਨੇ। ਜਦ ਸਾਡੀ ਮੀਟਿੰਗ ਵੀ ਹੋਈ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਇੱਕ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਬੋਲ ਜਾਏ ਅਸੀਂ ਬੋਲਦੇ ਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਨੀ, ਉਹਨੂੰ ਜਾਚਿਆ ਨੀ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਬਾਦਲ ਦੇ ਬਾਰ ਚ ਜਾ ਕੇ ਬਹਿ ਗਈ ਉਦੋਂ ਬੀਬਾ ਨੂੰ ਵੀ ਅਸਤੀਫਾ ਦੇਣਾ ਪੈ ਗਿਆ ਤੇ ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜੋੜੀ ਵੀ ਤੋੜ ਲਈ ਹੈ। ਅਗਰ ਇਹ ਬਚਾਉਣਾ, ਇਹਨੂੰ ਜੇ ਇਤਿਹਾਸ ਬਚਾਉਣਾ, ਇਤਿਹਾਸ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਖੜਨਾ ਤਾਂ ਜਿਵੇਂ ਪਹਿਲੇ ਵਾਲੇ ਬੁਲਾਰਿਆਂ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਸੈਸ਼ਨ ਸੱਦ ਕੇ ਜਿਵੇਂ ਪਾਣੀਆਂ ਦੇ ਸਮਝੌਤੇ ਕੀਤੇ ਆ, ਇਹ ਕਾਨੂੰਨਾਂ ਤੁਸੀਂ ਰੱਦ ਕਰੋ। ਜਦ ਆਪਾਂ ਰਲ ਕੇ ਤਾਕਤ ਬਣਾਵਾਂਗੇ, ਐਂ ਜਾ ਕੇ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਦਿੱਲੀ ਨੂੰ ਕਨਵਿੰਸ ਕਰਾ ਸਕਾਂਗੇ। ਪਾਣੀ ਦਾ ਮਸਲਾ ਦੇਖੋ ਕਿੰਨੇ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ, ਹਾਲੇ ਵੀ ਨੱਟਦੇ ਔਰ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਹੁਣ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਉੱਥੇ ਦਿੱਲੀ ਕਿ ਕੈਸੇ ਕਰਨਾ, ਕੀ ਕਰਨਾ, ਕੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ। ਦੇਖੋ ਪਿਛਲੀ ਸੈਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਸਰਬਸੰਮਤੀ ਨੇ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਜਿਹੜੇ BJP ਔਰ ਅਕਾਲੀ ਰਹਿ ਗਏ ਸੀ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਅਕਾਲੀ ਆ ਗਏ, ਉਹ ਬੋਲਣਗੇ ਇਹਦੇ ਹੱਕ 'ਚ। ਸੁਖਬੀਰ ਆਪ ਮੰਗ ਰਿਹਾ ਸੈਸ਼ਨ, ਜਦੋਂ ਮੰਗ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਨੂੰ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ ਕਿ ਤੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਪਿਛਲੀ ਵਾਰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਜਦ ਸੈਸ਼ਨ ਬਣਾਇਆ ਸੀ ਇਸ ਇਸ਼ੂ 'ਤੇ। ਜਦੋਂ ਆਰਡੀਨੈਂਸ ਬਣ ਰਹੇ ਸੀ ਉੱਥੇ ਬਣਾਏ ਸੀ ਆਰਡੀਨੈਂਸ, ਅਗਰ ਮੈਂ ਪਾਸ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਨਾ ਪੰਜਾਬ 'ਚ, ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਕੈਬਨਿਟ ਦੀ ਮਨਜ਼ੂਰੀ ਲੈਣੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ। ਸਾਰੀ ਕੌਂਸਲ ਆਫ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੂੰ ਮੋਦੀ ਨੇ ਬਣਾਇਆ ਹੋਣਾ ਵਿੱਚ ਹੀ, ਹਰਸਿਮਰਤ ਕੌਰ ਉਦੋਂ ਨਹੀਂ ਪਾਉਂਦੀ ਇਹ ਆਰਡੀਨੈਂਸ ਕਿਉਂ ਤੁਸੀਂ ਪਾਸ ਕਰ ਲਿਓ, ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਪਾਸ ਕਰੋਗੇ ਮੈਂ ਉੱਠ ਕੇ ਚਲੀ ਜਾਊਂ, ਕਿਹਾ ਉਹਨੇ। ਸਮਾਂ ਉਲਟਾ ਡਿਫੈਂਡ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ। ਤੋ ਇਹ ਹੁਣ ਸਿਆਸਤ ਦੀ ਗੱਲਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰਨ, ਅਕਾਲੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਸਵਾਲ ਨਹੀਂ। ਲੇਕਿਨ ਝੂਠ ਜਿਹੜਾ ਬੋਲਦੇ ਨੇ, ਦੈਟ ਇਜ਼ ਅ ਰੋਂਗ ਥਿੰਗ, ਇਹ ਗਲਤ ਹੈ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਗੁੰਮਰਾਹ ਕਰਨ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ। ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਛੇਹਰਟਾ ਵਿੱਚ ਪੈਂਦੇ ਸ਼ਿਵ ਦੁਰਗਾ ਮੰਦਿਰ ਦੀ ਬਿਲਡਿੰਗ ਡਿੱਗਣ ਦਾ ਖਤਰਾ ਵੱਧਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਪੱਤਰਕਾਰਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਮਾਨਵ ਅਧਿਕਾਰ ਸੰਘਰਸ਼ ਕਮੇਟੀ ਤੇ ਮੰਦਿਰ ਪ੍ਰਬੰਧਕਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਮੰਦਿਰ ਦੇ ਨਾਲ ਬਣੀ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਬਿਲਡਿੰਗ ਦੀ ਬੇਸਮੈਂਟ ਮੰਦਿਰ ਦੇ ਲਈ ਨੁਕਸਾਨਦਾਇਕ ਸਿੱਧ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਸ ਬੇਸਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਮੰਦਿਰ ਦੀ ਜ਼ਮੀਨ ਇੱਕ ਪਾਸਿਓਂ ਧਸਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਮੰਦਿਰ ਡਿੱਗਣ ਦਾ ਖਤਰਾ ਹੈ। ਮੰਦਿਰ ਦੇ ਪ੍ਰਬੰਧਕਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇਸ ਸੰਬੰਧੀ ਪੁਲਿਸ ਕਮਿਸ਼ਨਰ, ਨਗਰ ਨਿਗਮ ਮੇਅਰ, ਨਗਰ ਨਿਗਮ ਕਮਿਸ਼ਨਰ, ਛੇਹਰਟਾ ਪੁਲਿਸ SHO ਅਤੇ ਕਈ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨਿਕ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਡਾਕ ਰਾਹੀਂ ਇਸ ਸੰਬੰਧੀ ਜਾਣੂ ਕਰਵਾਇਆ, ਪਰ ਅਜੇ ਤੱਕ ਕਿਸੇ ਨੇ ਵੀ ਇਸ ਉੱਪਰ ਕੋਈ ਕਾਰਵਾਈ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਹੈ।
मैं डॉक्टर हरीश शर्मा हीरा राष्ट्रीय प्रेजिडेंट मानव अधिकार संघर्ष कमेटी इंडिया साढ़े को संजीव कुमार उन्होंने एफीडेविट दिता जी एक तरीक का उन्होंने इतने मंदिर है जी छियाटे मंदिर के नाल एक बिल्डिंग बनी है बिल्डिंग च बेसमेंट बनी है बेसमेंट बन करके इन्हों के मंदिर की एक साइड बैठ गई है। इस संबंध च इन्होंने सारे कमिश्नर साहब न उपर मंत्री जी ने लैटर पाइया पर किसी ने जवाब नहीं दिता। आप इस संबंध में कारपोरेशन के जोड़े कमिश्नर ने मित्तल साहब उन्हों को मंग करते हैं भी इन्हों की सुनवाई की जाए जे सुनवाई ना हुई तो कोर्ट का दरवाजा खटखटावे। कोई लैटर का जवाब नहीं आया जी अठवें महीने भी पाइया जी नौवें महीने भी पाइया कोई जवाब नहीं किसी ने दिता जी लगता जी कोई पोलिटिकल प्रैशर जिसे मतलब कार्रवाई नहीं हो रही। संघर्ष तेज करांगे इस तो ज़्यादा तेज करांगे होर कोर्ट का दरवाजा भी खटखटावांगे। शिव दुर्गा मंदिर है जी काफ़ी पुराना है पर लेकिन नाल दे पड़ोसियों वालों बेसमेंट बनाने करके तो यदा पासा सारा बैठ गया 60 फुट की लेंथ हैगी है। असी कई बार चिट्ठियां पा चुके हैं उपर मंत्रियों तक कमिश्नर कारपोरेशन जी पर लेकिन कोई सुनवाई नहीं हो रही। अं चाहते हाँ कि सानू कोई यदा इंसाफ मिले अं इन्हों संघर्ष कमेटी जेडे प्रधान जी है इन्हों जाके कहा कि अगवाई करो साड़ी ये कर रहे नुकसान सारा पासा ही बैठ गया जी कंधा बैठिया पीहां बैठ गई बेसमेंट बनाने कर खेती आर्डिनेंसा प्रति वादे रोष प्रदर्शन नु देखदे होए हुण बीजेपी भी अपनी गतिविधियां तेज करन लगी है जिस दे संबंध विच चंडीगढ़ दे 34 सैक्टर विच ट्रैक्टर रैली दा आयोजन कीता गया। भाजपा कार्यकर्ताओं ने इस रैली नु कड्डन दा प्रमुख कारण केंद्र सरकार वल्लों लागू कीते गए खेती आर्डिनेंसा प्रति किसानां नु जागरूक करना दस्या है। कार्यकर्ताओं दा कहना है कि वख-वख सियासी दल किसानां नु खेती आर्डिनेंसा दे प्रति गुमराह कर रहे हन। लंबी लाइन ट्रैक्टरों की और वहाँ पर बीजेपी के झंडे और इसी बीच बड़ी संख्या में पुलिस बल की यहाँ पर तैनाती जो है वो कहीं ना कहीं कर दी गई है। हर ट्रैक्टर के आगे आप पुलिस कर्मचारियों की तैनाती साफ तौर पर देख सकते हैं क्योंकि कहीं ना कहीं परमिशन शायद नहीं है ट्रैक्टर रैली की चंडीगढ़ के अंदर धारा 144 लगे होने कारण क्योंकि कोरोना महामारी की वजह से भी यहाँ पर धारा 144 पूरे चंडीगढ़ के अंदर लागू है और चंडीगढ़ के अंदर प्रदर्शन की जो कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि इजाज़त जो है किसी भी संगठन को नहीं है। यही कारण है कि यहीं पर ही भारी संख्या में जो पुलिस बल है वो तैनात यहां पर किया गया है। ट्रैक्टर रैली आगे नहीं बढ़ने दी जाएगी और बीजेपी नेताओं से जब थोड़ी देर पहले हमारी बातचीत हो रही थी तो उनका भी यही कहना था कि ट्रैक्टर रैली नहीं है केवल किसानों के हक में ये प्रदर्शन है किसान जो है बीजेपी का और वो उनको बताना चाहते हैं कि वो उनके साथ है किसी भी तरीके से ये जो खेतीबाड़ी विधेयक है वो उनके खिलाफ नहीं। उल्टा सुल्टा वो किसानों को भड़का रहे हैं ज़्यादातर उसमें कोई किसान नहीं है सभी कांग्रेसी कार्यकर्ता हैं जो किसान बनकर आ रहे हैं। मैं खुद किसान परिवार से हूँ चंडीगढ़ में मेरी ज़मीन है हरियाणा में मेरी ज़मीन है कोई इसमें दिक्कत नहीं है। इसमें क्या किया गया है कि अब हम मंडी में भी आड़ती को भी अपनी फसल बेच सकते हैं और बाहर भी कहीं बेच सकते हैं। अगर प्राइवेटेशन होगा तभी हमें अधिक मूल्य मिलेगा जैसे हम दूध का काम करते हैं अगर हम वेरका डेयरी को देते हैं तो वो लगता है 50-55 रुपये अगर हम वैसे बेचते हैं प्राइवेट बेचते हैं तो 70-75 रुपये दूध जा रहा है तो हम प्राइवेट ही बेचेंगे ना जहाँ हमें अधिक मूल्य मिलेगा तो वहीं देंगे। ठीक है तो किसान हालांकि आज जा रहे हैं उनका मुख्यमंत्री से भी मीटिंग है और उनका कहना कि पंजाब सरकार विशेष सत्र बुलाए तीनों कानूनों को पंजाब में रद्द किया जाए। बीजेपी आज पहली बार सामने आई है क्या लगता है कि थोड़ी कमी रह गई है कि किसानों को समझाने में यही कारण है कि पंजाब का किसान है हरियाणा का किसान है वो सड़कों पर है अब किस तरीके का कंपेन जो है वो शुरू किया जाएगा। कमी कहीं नहीं रही है ये हर बार कांग्रेस का काम रहा है जब भी कोई चंगा लॉ आता है किसी के फायदे वास्ते। वैसे भी पंजाब ते हरियाणा का किसान बड़ा समझदार है वो कांग्रेस की गल्लां च नहीं आने वाला जिवें साडे प्रधान जी विजय जी ने कहा है
कि जिवें भी जिन्हें भी धरने च आए हैं सारे वो किसान के कार्यकर्ता है, कोई किसान है नहीं है, कांग्रेस के कार्यकर्ता है। हुण बीजेपी ग्राउंड च आ गई है, हुण असीं एक एक पिंड जाके कि किसान नूं समझावांगे कि इस लॉ का की फायदा है। पिछले 24 सितंबर तो किसान जथेबंदियों वालों पंजाब के वख-वख थावां ते रेल रोको अंदोलन चलाया जा रहा है, जिसके चलते जिला अमृतसर के पिंड देवीदासपुर विच भी किसान जथेबंदियों वालों रेलवे पटरी उत्ते बैठ के रेल रोको अंदोलन चलाया गया। किसान संघर्ष कमेटी के सूबा जनरल सकत्तर सरवण सिंह पंधेर ने कहा कि हुण पंजाब वासियों नूं चाहिदा है कि जियो दी सीमा तोड़ देण अते रिलायंस के पेट्रोल पंप तो तेल ना पवाउण तां जो अंडानिया अते अंबानिया नूं भी थोड़ा सेक लगे। उन्होंने कहा कि हुण आउण वाले समय विच बहुत वड्डे पद्धर ते अंदोलन किया जा सकता है। उन्होंने कहा कि राजनीतिक पार्टियां दा अंदोलन किसानां दे अंदोलनां नूं नुकसान पहुंचा सकता है, क्योंकि राजनीतिक पार्टियां इन्हां अंदोलनां राही 2022 दीआं चोणां दीआं तैयारियां कर रही हैं। मैं सरवण सिंह पंधेर किसान मजदूर संघर्ष कमेटी का सूबा जनरल सकत्तर बोलदा जी। साडी सूबा कमेटी ने बहुत सारिया भराती जथेबंदियों के फोन आए थे, बुद्धिजीवियों ने गलबात की सी भी अंदोलन एक वड्डा अंदोलन की शेप दो। सो असी वेख रहे आप मारे लोग भी अंदोलन में कुद रहे। असी अज देश दे आम लोगों किसान मजदूर तो पूरे पंजाबियों के किसान मजदूर अगे झोली अड्डन लगे हैं, एक अंदोलन का आह्वान कर लगे हैं। जे अंदोलन सफल होया तो दुनिया का सब तो बड़ा अंदोलन होगा। असी बेनती कर रहे हैं कि जिमें रिलायंस इंडिया वा जड़ा अंबानी जी चला रहे आ, वो पूरे देश नूं कंट्रोल कर लिया। इस वेले जड़े कारपोरेट घराने पूरी दुनिया दी सरकारां ते साडी भारत दी सरकार उन्हां दी कठपुतली बनी हुई आ। सो असी जड़े कारपोरेट घराने उन्हां दे प्रोडक्टां दा बाइकाट करन दा पूरे देश दे लोकां नूं सद्दा दे रहे हैं। ये तो कह जे रिलायंस के पंप आ इन्हों को तेल पाना जियो सिमा का बाइकाट करना चाहिए साढ़े नौजवानों। जे असी कारपोरेट घराण के प्रोडक्टा का बंद कर गए तो एडा वड्डा घाटा बर्दाश्त नहीं करे। कारपोरेट घराने ही जिमें अंबानी जी पूरे देश के मीडिया हाउस में कंट्रोल कर रहे हैं, तो जड़ी सरकार मर्जी चाहन हो उस सरकार के हक च प्रचार करके सब तो वड्डा ऐड मीडिया हाउस में अंबानी जी दे रहे हैं, तो वह सरकार के हक च गांह थोनू उन्होंने चैनलों के भी ना दस देंगे। अगला होगा स्टैप साडा। सो इस करके जे भारत वर्ष के पूरे लोग भारत दियां सारियां ट्रेड जथेबंदियां किसान जथेबंदियां मजदूर जथेबंदियां नौजवानों दियां जथेबंदियां जे इस अंदोलन नू देश बचाउन लई देश दी खेती ते पंजाब दी खेती बचाउन लई मैदान विच कुद पईआं ते असीं सफल होवांगे। अमृतसर दे मजीठा रोड दे नज़दीक 88 फुट्टी रोड उत्ते रात तकरीबन 9 तो 9:30 दे विच दो तीन अणपछाते व्यक्तियों वालों एक शराब के ठेके के करिंदे नूं
गोली मार दी गई। गोली लगन वाले नौजवान की पहचान हैप्पी नामक व्यक्ति के तौर पर हुई है, जिसन अमृतसर के निजी हस्पताल विखे दाखिल करवाया गया है। पुलिस अपनी जांच विच जुटी हुई है। जलंधर कैंट दी लाल कुर्ती विच 17 साल दा कतल होने नाल इलाके दे लोकां विच सनसनी फैल गई। 11वीं जमात दे विद्यार्थी दी खून नाल लेतू पेतू लाश ओदे घर दे उपर वाले कमरे विच मिली। पिता विदेश विच रहंदे हन अते मां ते भैण हिमाचल गईयां होईयां सन। पिछों उन्हां दे पुत्तर दा कतल कर दिता गया। पुलिस ने मामला दर्ज करके कारवाई शुरू कर दिती है। दोबारा फिर चाबी लैन आई है मैं क्या मैं चली मैं दोबारा कुंडा ला लिया क्या ठीक है चाची ठीक है फिर आप चले गए। उस तो बाद आप 4:30 बजे आए साढ़े 4:45 टाइम सी देखा कुंडा खुला होया फिर आया नेबर का लड़का खेडन जाते होंगे कहना चाची जी अरमान हैगा मैं क्या बेटा उपर जाके देख लिया उपर जाके देखा मैंने आवाज मारी चाची जल्दी आओ जल्दी आओ मैं उपर फटाफट जाके भज के देखा मतलब बिल्कुल चेयर ते ऐदा स्टिल स्टिल बैठा सी कुछ नहीं मतलब कोई मैं बोला अरमान अरमान कोई जवाब नहीं सी पर्दा करने सी ट्यूशन भी पढ़ता सी कलासा भी लांदा सी अपने स्कूल दी के भी फोर्थ पढ़ता सी 12वीं दे विच
ਤੇ ਬਾਰਵੀਂ ਚ ਪੜ੍ਹਦਾ ਸੀ ਤੇ ਅੱਜ ਨੀ ਪਤਾ ਲੱਗਾ। ਪੰਜ ਵਜੇ ਮੈਂ ਫੋਨ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਾਕਾ ਆ ਕੇ ਦੁੱਧ ਪੀ ਜਾ, ਉਹਨੇ ਫੋਨ ਨਹੀਂ ਚੱਕਿਆ ਉਹਨੇ। ਤੇ ਇਹਦੇ ਡੈਡੀ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿਹਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜਾ ਕੇ ਅਰਮਾਨ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਆਓ, ਦੁੱਧ ਪਿਲਾਣਾ ਉਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਓ। ਕਹਿੰਦੇ ਅੱਛਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਹਿ ਤਾ। ਓਨੀ ਦੇਰ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਗਏ ਤੇ ਆਂਦਿਆਂ ਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਮੁੰਡਾ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਮੁੰਡੇ ਨੂੰ ਸੱਟ ਲੱਗ ਗਈ, ਫਲਾਨਾ ਕਰਨਾ ਧਮਕਾਨਾ ਕਰਨਾ। ਮੈਂ ਉਸ ਏਰੀਏ ਦਾ ਬੀ ਏ ਬਾਜ਼ਾਰ ਤੋਂ 6 ਨੰਬਰ ਵਾਰਡ ਹੈ ਮੇਰੀ, ਉੱਥੋਂ ਕੌਂਸਲਰ ਹੈ ਜੋਗੀ ਅਟਵਾਲ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਹੈ। ਕੀ ਮਾਮਲਾ ਕੀ ਹੋਇਆ ਸਰ? ਮਾਮਲਾ ਇੱਦਾਂ ਜੀ ਸਰ, ਮੈਨੂੰ ਵਾਰਡ 'ਚੋਂ ਹੀ ਫੋਨ ਆਇਆ ਤਕਰੀਬਨ ਹੁਣ ਤੋਂ ਡੇਢ ਕੁ ਘੰਟਾ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਕਰਕੇ ਹੈਪਨਿੰਗ ਹੋਈ ਆ, ਮੁੰਡੇ 'ਤੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੱਟਾਂ ਮਾਰ ਗਿਆ ਕਿਉਂਕਿ ਮੁੰਡਾ ਅਨਨੋਨ ਸੀਗਾ। ਬਸ ਗਵਾਂਢ ਇਹ ਦੱਸਦਾ ਹੈ ਕਿ ਰੋਜ਼ ਕੋਈ ਮੁੰਡਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੰਧ ਟੱਪ ਕੇ ਦੂਜੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੜਦਾ ਸੀ, ਪਰ ਮੁੰਡਾ ਹਜੇ ਤੱਕ ਦਾ ਕੋਈ ਵੈਰੀਫਾਈ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਸਰ ਮੁੰਡੇ ਦਾ ਨਾਮ ਕੀ ਹੈ? ਮੁੰਡੇ ਦਾ ਅਰਮਾਨ ਹੈ ਜੀ। ਉਮਰ ਕਿੰਨੀ ਹੈ? ਉਮਰ ਇਹਦੀ 17 ਸਾਲ ਹੈ ਜੀ। ਫੈਮਿਲੀ ਫੁਮਲੀ ਕਿੱਦਾਂ? ਹਾਂਜੀ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਫੈਮਿਲੀ ਕਿੱਦਾਂ? ਫੈਮਿਲੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਡੈਡ ਇਹਦਾ ਫਰਾਂਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ, ਤਾਂ ਮੰਮੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹਿਮਾਚਲ ਗਏ ਸੀ। ਅੱਛਾ, ਮੁੰਡਾ ਇਕੱਲਾ ਸੀ ਘਰੇ? ਮੁੰਡਾ ਇਕੱਲਾ ਹੀ ਭਾਈ, ਉਹਦਾ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਕੋਈ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਸਾਨੂੰ ਸੁਣਨ 'ਚ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਵੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਮੁੰਡਾ ਬੀਬਾ ਮੁੰਡਾ ਸੀਗਾ। ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਬਾਕੀ ਚਾਚੇ ਦੀ ਫੈਮਿਲੀ ਥੱਲੇ ਰਹਿੰਦੀ ਆ, ਤਾਂ ਪੜ੍ਹਨ ਲਿਖਣ ਵਾਲਾ ਮੁੰਡਾ ਹੀ ਕੋਈ ਇੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਸੁਣ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਗਲਤ ਕੰਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਈ ਮੁੰਡੇ। ਭਾਈ ਚਾਚੇ ਦੀ ਫੈਮਿਲੀ ਕਿਹੜੀ ਥੱਲੇ ਰਹਿੰਦੀ? ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਾ ਮਾੜਾ? ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਮਾਰਕੀਟ ਸੀਗੇ ਉਹ, ਦੁਬਾਰਾ ਦੂਜਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੋਲ ਕੇ ਪੌੜੀਆਂ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਉੱਪਰ ਚਲੇ ਗਿਆ। ਸਰ ਕਿੰਨੇ ਵਜੇ ਦੀ ਵਾਰਦਾਤ ਹੈ? ਹੁਣ ਤੋਂ ਤਕਰੀਬਨ ਘੰਟਾ ਡੇਢ ਘੰਟਾ, 4:30 ਵਜੇ ਦੀ ਹੋਣੀ। ਸਰ ਘਰ ਦੇ ਲੱਗੇ ਤਾਂ ਕਿਤੇ ਸੀਸੀਟੀਵੀ ਲੱਗੇ? ਹਾਂਜੀ ਲੱਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਡਿਪਟੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਫੋਨ ਕੀਤਾ, ਆਪਣੇ ਮੇਜਰ ਭਾਈ ਨੂੰ, ਤਾਂ ਉਹ ਵੈਰੀਫਾਈ ਕਰਦੇ ਪਏ ਉੱਥੇ। ਸਾਨੂੰ ਆਪ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਮੁੰਡੇ ਦੀ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਹੋ ਸਕਦੀ, ਕਿਸੇ ਵੱਧ ਘੱਟ ਕਦੀ ਬੋਲਿਆ ਨਹੀਂ ਉਹ। ਮੁੰਡੇ ਦੇ ਫਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਕਿੱਥੇ ਰਹਿੰਦੇ? ਮੁੰਡੇ ਦੇ ਫਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਬਾਹਰ ਆ ਜੀ, ਅਤੇ ਮਦਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਗਏ ਸੀ ਆਪਣੇ ਪੇਕਿਆਂ ਦੇ, ਉੱਧਰੋਂ ਵਾਪਸ ਆਉਂਦੇ ਪਏ। ਇਹ ਉਹ ਬੇਟੇ, ਅਸੀਂ ਸਾਰਾ ਵੈਰੀਫਾਈ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਸੀ ਏ ਦੀਆਂ 2 ਟੀਮਾਂ ਅਸੀਂ ਲਾਈਆਂ ਹੋਈਆਂ, ਸਾਡੇ ਐਸ ਪੀ ਸਾਹਿਬ, DSP ਸਾਹਿਬ ਆਏ ਹੋਏ ਸਾਰੇ। ਮੋਹਾਲੀ ਸਥਿਤ ਜਗਤੂਪੁਰਾ ਵਿੱਚ ਹਲਕਾ ਵਿਧਾਇਕ ਅਤੇ ਸਿਹਤ ਮੰਤਰੀ ਬਲਬੀਰ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਦੁਆਰਾ ਗਰੀਬ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮੁਫ਼ਤ ਰਾਸ਼ਨ ਮੁਹੱਈਆ ਕਰਵਾਇਆ ਗਿਆ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਜਗਤੂਪੁਰਾ ਨਿਵਾਸੀ ਅਤੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਮਹਾਂ ਸਚਿਵ ਨੇ ਵੀ ਬਲਬੀਰ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਦੇ ਇਸ ਕੰਮ ਦੀ ਸਲਾਹ ਕੀਤੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਹੁਣ ਤੱਕ 5ਵੀਂ ਵਾਰ ਰਾਸ਼ਨ ਵੰਡਣ ਦਾ ਆਯੋਜਨ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਇਸ ਵਿੱਚ ਤਕਰੀਬਨ 1500 ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਮੁਫ਼ਤ ਰਾਸ਼ਨ ਵੰਡਿਆ ਗਿਆ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਕਿ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਕਲੋਨੀ ਦੀ ਮੁੱਖ ਸਮੱਸਿਆ ਸੜਕਾਂ ਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਵੀ ਹਲਕਾ ਵਿਧਾਇਕ ਦੁਆਰਾ ਜਲਦ ਹੀ ਹੱਲ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇਗੀ। ये जी हमारा आत्मनिर्भर की स्कीम की तरफ से है, आत्मनिर्भर स्कीम की तरफ से है। मैं डिस्ट्रिक्ट जनरल सेक्रेटरी कांग्रेस कमेटी मोहाली, डॉक्टर दर्शन लाल खटक, आज बताता हूँ। ये हम 5वीं बार राशन बांट रहे हैं जी, ये हमारे पंजाब सरकार की तरफ से, सिद्धू साहब की तरफ से है, जिसमें हमारे अमरजीत जीपी सिद्धू जी का बहुत तगड़ा, बहुत ज़्यादा हाथ है और वो हमारा समय समय पर पूरा हमारा ध्यान रखते हैं। आज हम कॉलोनी वालों को, उन्होंने 1500 घरों को राशन मुहिम कराया और आने वाले टाइम में हमने उनको कुछ डिमांड रखी थी, जैसे गली बनानी और सीवर डालना, तो वो भी सिद्धू साहब जी ने मान लिया है और हो सकता है नेक्स्ट अगले महीने से रोड भी बनेगा और सीवर भी बनेगा। ਤੰਦਰੁਸਤ ਜੀਵਨ ਦੇ ਲਈ ਦਿਲ ਦਾ ਤੰਦਰੁਸਤ ਹੋਣਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਦਿਲ ਨੂੰ ਤੰਦਰੁਸਤ ਰੱਖਣ ਦੇ ਤੌਰ ਤਰੀਕਿਆਂ ਨਾਲ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਾਗਰੂਕ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਹਰ ਸਾਲ ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ ਨੂੰ ਵਰਲਡ ਹਾਰਟ ਡੇ ਦੇ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਮਨਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਅੱਜ ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਵਿੱਚ ਵੀ ਦਿਲ ਦੇ ਡਾਕਟਰਾਂ ਨੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਲਾਈਫ ਸਟਾਈਲ ਵਿੱਚ ਤਬਦੀਲੀ ਲਿਆਉਣ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਬੁਰੀਆਂ ਆਦਤਾਂ ਨੂੰ ਤਿਆਗਣ ਦੀ ਅਪੀਲ ਕੀਤੀ। ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਪ੍ਰਮੁੱਖ ਦਿਲ ਦੇ ਡਾਕਟਰ ਮੋਹਨ ਲਾਲ ਅਤੇ ਡਾਕਟਰ ਸੁਸ਼ੀਲ ਸ਼ਰਮਾ ਦੇ ਯਤਨਾਂ ਨਾਲ ਜੰਮੂ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਬਿਕਰਮ ਚੌਂਕ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਸੁਪਰ ਸਪੈਸ਼ਲਿਟੀ ਹਸਪੀਟਲ ਤੱਕ ਇੱਕ ਸਾਈਕਲ ਰੇਸ ਦਾ ਆਯੋਜਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ।
गुड मॉर्निंग जमुआइट्स, किसी वर्ल्ड हार्ट डे के मौके पे कंजेनिटल हार्ट डिजीज जो है वो आपको बचपन से ही इनबॉर्न होती है, जैसे हार्ट के सुराख होना, जो है आपके हार्ट रेट को लगातार बढ़ा के रखती है और हार्ट को एक रेस्ट नहीं मिल पाता है। एक्सरसाइज मिनिमम एक्सरसाइज 45 मिनट, जिसमें 5 मिनट का वार्म अप हो। हर जगह की तरह जम्मू में भी हम सेलिब्रेट करते हैं, क्योंकि एक कोविड का टाइम है, बड़ा रिस्ट्रिक्टेड सा काम था, और अवेयर करने की कोशिश करते हैं कि हार्ट और हार्ट डिजीज से कैसे दूर रहा जाए। आप लोग भी हमारी हर जगह यू मेक अस लिटिल बिट, जो भी हमारा मिशन है, जो भी हमारा मकसद है, उसको लोगों तक पहुंचाने में आप लोगों का भी बड़ा सहयोग रहा है, चाहे वो कैंप्स में हो, चाहे अवेयरनेस प्रोग्राम्स में हो। चाहते तो यही हैं कि लोगों को कार्डियोवास्कुलर डिजीज से कैसे ठीक किया जाए, जो जो रिस्क फैक्टर्स हैं उनको हम ट्रीट कर सकते हैं, ट्रीट करने की कोशिश करनी चाहिए, चाहे वो वेस्टी है कि मोटेपन को कैसे कम करें, फिज़िकल इनएक्टिव लोग हैं जो उनको चलने की कोशिश करनी चाहिए, फिज़िकल एक्टिविटी इन द फॉर्म ऑफ रन, जॉग, स्विम, साइकिल, दीज आर गुड एक्सरसाइजेज फॉर हार्ट डिजीज प्रिवेंशन। कोलेस्ट्रॉल के लेवल को कम करना चाहिए। जम्मू के दड़प इलाके 26 अगस्त नूं पए भारी मीह के कारण उत्थे बनिया पुल ताश के पत्तियां वांग ढह के डिग गया, जिदे करके 150 पिंडां दे लोकां नूं अजे तक आवाजाई विच खासी परेशानी हो रही है। प्रशासन वालों ना तो कोई टीम मौका देखण पहुंची अते ना ही इस पुल नूं किते बनाउण दा कोई काम दिसदा है। इन्हां लोकां ने सरकार नूं एक बार फिर तो पुल दा निर्माण करवाउण दी अपील कीती है। लोगों को बड़ी तकलीफ हो रही है आन जान दे विच, क्यों घट तो घट साढ़े ज़्यादा तो ज़्यादा इतने 150-200 जिहड़े ग्रां लगते हैं त्रेवे तक, नवें शहर तक, मीरा साहब, बछना, ये लोगों को सारा शार्ट रस्ता पैंदा है बड़ा, तो लोगों को बड़े परेशानी हो रही है, नाले दे विच जा रहे हैं, कोई डिग रहा, किसी कुछ हो रहा, तो बिच किसी दे कोई भी प्रॉब्लम आती है, तो उस विच सारे नूं असीं बार बार यही गल कह रहे हैं कि अभी गवर्नमेंट अगर भी यही रिक्वेस्ट कर रहे हैं बार बार, लेकिन कोई सुनाई नहीं हो रही, ना ही कोई चीज़ का बारे से बोल रहे हैं कि पुल कदों तैयार करेंगे कि नहीं। सही बड़ा पुल अगर बाई चांस टाइम लगता है, लेकिन कुछ लंघन वास्ते मैं बड़ा हर चीज़ में यही गवर्नमेंट अगर अपील करने कि जोड़ा छोटा पुल तैयार करके जरा पिंड जाने वास्ते ज़्यादा तो ज़्यादा जी संगत थोड़ी ज पब्लिक जी आराम निकल सके, ताकि अज तो कम से कम 2 महीने या 1.5 महीने हो गया, लेकिन उधर बच्चे कोई भी आज तक कोई हरकत नहीं हो रही। आज दे बुलेटिन विच इन्ना ही, नवीं ताज़ा खबरां नाल फिर हाजिर होवांगे, तद तक दे लई इजाजत दिओ, धन्यवाद।